तुम लोगों को पता है सिर्फ 0.01% ऑफ द पॉपुलेशन हैज़ बीन हियर। पूरे इंडिया में सिर्फ एक एक्टिव वोल्केनो है और अभी हम वहाँ पे हैं। एंड यहाँ पे पहुँचना एकदम ईजी नहीं है, परमिट्स लगते हैं, काफ़ी सारे ऑपरेटर्स नहीं ऑपरेट करते हैं, ऑनलाइन आपको इसके बारे में कुछ नहीं मिलेगा, कॉस्ट पड़ेगा कुछ 25,000 पर पर्सन। बट वी आर हियर एंड ओ माई गॉड, यू गाइस कैन सी। प्रलयं प्रलयं दुष्कृतवलयं प्रबलं प्रचलं दुर्दमनिलयं असनिपात अजस्र प्रकरं तिमिरलोकसमवाकारम्